नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका 1 मिनट सॉल्यूशन चैनल में। आज एक प्रिंटर लेके आया मैं, लेजर दैट 1020 प्लस HP का जो प्रिंटर है। इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है कि जैसे हम स्टार्ट करते हैं गिरारियाँ गर गर चर चर की आवाज़ें देने लगती हैं। तो उस प्रॉब्लम को सोल्यूशन करना है, तो देखते रहिए वीडियो को। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर करके बताएँ। तो चलिए देखिए मैं आपको इसको स्टार्ट करके दिखाता हूँ। जैसे बटन ऑन करता हूँ, ऐसी आवाज़ें आती हैं। जैसे ही दोबारा स्टार्ट करता हूँ, देखिए गिरारियाँ थोड़ा सा रोटेट होंगी, पूरी आवाज़ें करता है। ये आवाज़ किस वजह से आ रही है, इसको कैसे सॉल्यूशन करना है, उसके लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। तो चलिए अगर मैं पावर इसकी जो है हटा देता हूँ, पावर लगाया है कोई वर्क ना करें। ये देखिए हटा देते हैं, इसको ऊपर की तरफ करते हैं। देखिए ये देखिए एक बार जो नट लगे हुए हैं ये सारे खोल लें। जितने नट लगे हैं एक बार सारे प्रॉपर्ली खोल लें। ये देखिए दोस्तों, जैसे हम इसको नट खोल लेते हैं, उसके बाद ये फ्लैप ऊपर उठाएं धीरे से। ये देखिए जैसे हम इसको अलग से निकाल लेते हैं, साइड में रखते हैं। ये सारी जो गिरारियाँ लगी हुई हैं, ये देखिए ये जितनी जो गिरारियाँ लगी हुई हैं, इन्हीं के अंदर से जो आवाज़ आ रही है हमारी, जो प्रिंटर घर घर से आवाज़ें करता है वो इन्हीं के अंदर से करता है। रीज़न क्या है ये देखिए, ये जो गिरारी है साइड में, जो गिरारी लगी हुई है, ये देखिए ये पूरा घिस चुकी है। ये किस टाइप की गिरारी है मैं आपको दिखा देता हूँ किस टाइप की होती है। ये इस टाइप की गिरारी होती है। ये देखिए इस टाइप की गिरारी होती है, जो अपनी जो मोटर होती है, जो इन सारी गिरारियों को वर्क करवाती है, उसके ऊपर लगी होती है। तो इसको हमें बदलना है। पहले इसको आराम से निकाल लें। इन सारी गिरारियों को निकालने के बाद इसको ऐसे उठा के साइड में रख दें। फिर इसको उठाएं, आराम से निकाल लें इसको साइड में रख दें। इन दोनों गिरारियों को एक साइड रखें और फिर एक जो मेन गिरारी है ये, इसको उठाएं, उसको भी साइड में रख दें। फिर हम इस मोटर की जो गिरारी है इसको निकाल सकते हैं, इसको आराम से निकाल सकते हैं और इसके अंदर ये डाल देंगे। ये गिरारी है, डाल देंगे। चलिए निकाल लेता हूँ और इसे डालते हैं प्यार से। देखिए हमने ये गिरारी निकाल ली है। इसी प्रकार से निकाल लेनी है, कोई टूट फूट ना हो। और ये जो हमारे पास है इसको इसके अंदर डाल देना है। देखिए इस प्रकार से हमें इसके अंदर फिक्स कर देना है। ये फिक्स हो चुका है। वो गिरारियाँ जो हैं वो लगा देते हैं। ये गिरारी जो इसके साथ में लगेगी ब्लैक वाली, ये लगा देते हैं। फिर जो एक्सटर्नल एक गिरारी और है ये इसके ऊपर लगाते हैं। देखिए अच्छे से फिक्स कर देना है हमें इसके ऊपर। और ये वाइट वाली, देखिए कंप्लीट हो चुका है। अब इसको ऊपर से बंद कर देते हैं। ये सिस्टम कम्प्लीटली बंद हो चुका है। अब इसे पावर केबल लगाते हैं इसको। ये प्रॉपर्ली बंद कर दिया है। अब इसको करते हैं ऑन। ये देखिए सारी गिरारियाँ अच्छे से वर्क कर रही हैं। और ये लाइट भी है, आ चुकी है। देखिए लाइट भी आ चुकी है, सिस्टम हो चुका है। ओके दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट करके मुझे कोई प्रॉब्लम रहती है तो ज़रूर बताएं। मेरे चैनल 1 मिनट सॉल्यूशन को जरूर सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन आता है उसको भी दबा दें। जय हिंद, जय भारत।